एक दिन हाथी ने तालाब में अपना अक्स देखा और हैरान होकर बोला, अरे नहीं, मैं तो कितना मोटा हो गया हूं, अब तो जिम ज्वाइन करना पड़ेगा। अगले दिन वो पहुंचा जंगल के जिम में, जहां ट्रेनर था बंदर। बंदर ने सीटी बजाते हुए कहा, चलो, आधा किलो वाला डंबल उठाओ। हाथी बोला, भाई मैं तो पैर उखाड़ता हूं, ये क्या माचिस की डिब्बी दे दी। बंदर बोला, ठीक है, तो अब ट्रेडमिल पर दौड़ो। जैसे ही हाथी दौड़ना शुरू करता है, पूरा जिम हिलने लगता है। खरगोश और तोता डर के मारे चिल्लाने लगते हैं, भूकंप भूकंप। तभी अंदर से शेर आता है, चश्मा नीचे करता है और गुस्से में बोलता है, हाथी, वजन कम करना है या जंगल गिराना है। हाथी शर्माते हुए बोला, मुझे तो बस इंस्टा रील के लिए फिट दिखना था भाई।